आज लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक ऐसी स्वीट मिठाई जिसे आपने कभी बनाई नहीं होगी और मेरे हिसाब से नाम भी नहीं सुना होगा। और ये काजू की बर्फ़ी को भी मात देती है कि इतनी टेस्टी और ज़बरदस्त होती है ना ये मिठाई। जी दोस्तों, मैं लेके आई हूँ आज आप लोगों के लिए साबूदाने की बर्फ़ी। और बहुत ही टेस्ट बनती है ये बर्फ़ी, क्योंकि मैंने भी पहली बार बनाया ये साबूदाने की बर्फ़ी। और सच में स्वाद बिल्कुल बहुत ज़्यादा। तो आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा इस बर्फ़ी को इस सावन में। और वैसे भी ये फ़ास्ट के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि मैंने इसमें फ़ास्ट के हिसाब से ही बनाया है। तो आप लोग इसको ज़रूर बना सकते हो और वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करिएगा, देखिएगा ज़रूर क्या डाला है। तो आइए हम शुरू कर लेते हैं। हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप सबका फिर से मेरे चैनल में स्वागत है, किरण की घर की रसोई में। तो इधर ले लिया था मैंने पैन और उसमें डाल दिया था मैंने साबूदाना मैंने 1.5 कप के लगभग लिया है। और इसको हमें ड्राई रोस्ट करना है। और इतना ड्राई रोस्ट करना है कि इसका कलर चेंज ना हो, बस कलर चेंज नहीं करना, हमें इसको रोस्ट करना है बस, ताकि जब हम इसका पेस्ट बनाएं तो ये बिल्कुल अच्छे से इसका पाउडर बन जाए, बारीक सा बिल्कुल। तो साबूदाना भी भुन गया है, हमारा ड्राई रोस्ट हो चुका है। और ये सच में बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त मिठाई बनती है साबूदाने की। मैंने भी पहली बार बनाई है साबूदाने की मिठाई। और इसको कर लेती हूँ मैं बंद, तब तक कर देती हूँ इसको ठंडा। और इधर ले लिया था मैंने पैन, उसमें डाल दिया था मैंने दूध। और इसमें डाल दिया मैंने 1.5 लीटर के लगभग फुल फैट वाला जो दूध होता है, वेफेलो वाला यूज़ करते हैं हम, तो मैंने वही लिया। 1 लीटर के लगभग डाला है मैंने इसको। और इसको हमें बिल्कुल अच्छी तरह से उबालना है, इतना उबालना है कि ये बिल्कुल थोड़ा सा रह जाए। और इसको मैं अच्छे से उबाल लूँगी पहले। और इसमें मैंने कुछ नहीं मिलाया है, ना तो मिल्क पाउडर है ना ही कुछ है, कस्टर्ड पाउडर भी नहीं डाला है मैंने इसमें, ओनली दूध है ये। और इसको हम अच्छे से उबाल लेंगे। और फिर डाल दूँगी मैं इसमें चीनी आप लोग अपने हिसाब से डालिएगा, क्योंकि चीनी थोड़ा हम लोग कम ही खाते हैं मीठा। और मेरे को बोलेंगे तो मेरे को तो बहुत कम मीठा पसंद है, लेकिन मैं फिर भी बनाती हूँ, क्योंकि आगे जाके हमें इसमें थोड़ा सा और कुछ भी मिलाना है। और देख सकते हो कि दूध कितना थिक हो गया, बिल्कुल कम हो गया है उबल उबल के। तो यहाँ इस पे मैं इसको बंद कर लूँगी, क्योंकि ये बन चुका है, गाढ़ा हो गया बिल्कुल। और फिर जो मैंने साबूदाना ड्राई रोस्ट कर रखा है उसे हमें पीस लेना है, ग्राइंड करके बिल्कुल बारीक पाउडर बनाना है इसका। और जब आप इसको बिल्कुल बारीक पाउडर बना लोगे तो सेम ये मिल्क पाउडर जैसा हो जाता है। और अगर लगे कि ये आपको दाने लग रहे हैं, मोटे लगे, तो छान सकते हो आप, लेकिन मैंने नहीं छाना क्योंकि ये बिल्कुल बारीक हो चुका था। इसको भी मैंने पीस लिया था अच्छे से बारीक। और बिल्कुल ये जब छुओगे ना आप तो ऐसा लगेगा कि मिल्क पाउडर है ये। और इसको रख देती हूँ मैं साइड में। और इधर ले लिया था मैंने पैन और उसमें डाल दिया मैंने घी मैंने ज़्यादा नहीं डाला है, छोटे कप के लगभग डाला है मैंने। और ये बाद में लास्ट में जब हम बना लेते हैं ना, उसके बाद भी ये इसमें से बच जाता है। और सच में मैंने भी ये पहली बार बनाई ये मिठाई, और इतनी अच्छी बनेगी सच में मुझे भी पता नहीं था। और सेम काजू की बर्फ़ी होती है ना, जो वही हो रही थी ये। और जिसको भी मैंने ये बर्फ़ी खिलाई ना, उनने कहा कि नहीं, हमें नहीं पता कि किस चीज़ की बर्फ़ी है ये। और इसको भी मैंने अच्छे से रोस्ट करना है, मतलब इतना रोस्ट करना है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमने पहले भी इसको रोस्ट कर रखा है, तो इसलिए हमें ज़्यादा नहीं करना है। और फिर मैंने इसमें डाल दिया था जो हमने दूध बिल्कुल उबाल रखा था, वो डाल दूँगी मैं इसमें। और इसको भी मेरे को अच्छे से मिला लेना है। और फिर डाल दिया मैंने 1 कप के लगभग मिल्क पाउडर से इसका फ्लेवर बिल्कुल काजू की बर्फ़ी जैसा आ जाता है। और इसको भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है इसमें। और इसके अलावा मैंने इसमें और कुछ
नहीं डाला है, क्योंकि इसी से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है। और दूध में मैंने केसर भिगो दिया था थोड़ा सा, तो मैं वो भी डाल दूँगी। थोड़ा सा इसका कलर येलो येलो हो जाता है। और इसमें इलायची पाउडर डालना मत भूलिएगा, क्योंकि उसी से इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। इसमें क्लिक नहीं आई उसकी, लेकिन मैंने डाला है उसको। और ये अपने आप ही पैन को छोड़ देगा। डो इतना हो जाएगा कि, और घी देख सकते हो बिल्कुल अलग हो गया है। ये अपने आप घी को छोड़ देता है। और डो भी रेडी हो गया है। और इधर ले ली मैंने प्लेट, उसमें मैंने थोड़ा सा लगा दिया था घी, और फिर मैंने ये डो उसमें डाल दिया। और चम्मच से तो होता नहीं है, मतलब एक जैसा एक सार नहीं होता। फिर मैंने कटोरी से, जो पीछे इसका हिस्सा होता है ना, उससे मैंने इसको एक सार कर लिया। और इसको भी बिल्कुल एक सार बना दिया मैंने, कटोरी से जुगाड़ कर दिया मैंने। आप देख सकते हो कि कितना अच्छा लग रहा है। ये बिल्कुल लग रहा है ना, ये काजू की बर्फ़ी जैसा। और इसके ऊपर डाल दिए मैंने पिस्ता। आप चाहो तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने और कुछ नहीं डाला, सिर्फ पिस्ता डाल दिया। इसको भी थोड़ा सा डेकोरेट कर लिया। और देख सकते हो कि घी भी बच गया है इसमें। और फिर मैंने इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा करने के लिए रख दिया था। और ये ठंडा भी हो गया है। और अब मैं इसको काट लेती हूँ। बिल्कुल सॉफ्ट भी था ये, जब मैंने काटा बिल्कुल टाइट नहीं था ये। आप देख सकते हो कि कितना अच्छे से कट रहा है ये। तो आप चाहो तो इसको ट्रायंगल में भी कर सकते हो, लेकिन मैंने इसको सिंपल सा चौकोर में ही काटा है। और सेम ये काजू की बर्फ़ी बन रखी थी बिल्कुल। एक बार मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ, तोड़ के भी दिखाती हूँ मैं इसको। बिल्कुल देख सकते हो ना कितना सॉफ्ट बना है ये। मज़ेदार बनी है ये बर्फ़ी, सच में बहुत ज़्यादा। एक बार आप ट्राई तो करो। और अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आती होगी तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करिएगा, और लाइक करना मत भूलिएगा। आप लोग इसको रक्षाबंधन पे ज़रूर बनाइएगा। और ये सावन में या फास्ट के लिए, हर फास्ट के लिए बहुत अच्छी है ये बर्फ़ी, क्योंकि ये साबूदाने की बनी हुई है। तो मैं सर्व कर लेती हूँ। इस रक्षाबंधन पे ज़रूर बनाइएगा। इस बर्फ़ी को मैं ज़रूर बनाऊँगी, आप लोग भी बनाइएगा। और घर में बच्चे हो या बड़े हो, सबको पसंद आएंगे। और आपके रिश्तेदारों को भी ये पसंद आएगा, इतनी गारंटी मेरी है। तो मिलूँगी मैं आप लोगों को न्यू रेसिपी के साथ। बेल आइकन प्रेस ज़रूर करना, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पहले मिल जाए। तो मिलती हूँ। बाय बाय, टेक केयर।